मम्मा क्या मैं इसे खा लूं? नो अमायरा। तो क्या हम साइकिल खा लें? नहीं। फिर हम ये एप्पल खा लें? हाँ ये खा लो। चुप हो जा बेबी, चुप हो जा। रुक, मैं तेरे पापा को अभी फोन करती हूँ। चुप हो जा। हेलो। हाँ बोलो सपना। तुम्हारा बेबी बहुत रो रहा है। अच्छा तुम बेबी से पूछो कि उसे क्या चाहिए। बोल बेटा, तेरे पापा पूछ रहे तुझे क्या चाहिए। रेलगाड़ी। वो चुप भी हो गया और बोल रहा है रेलगाड़ी चाहिए। रेलगाड़ी? अरे बाबू मैं ऑफिस से आ रहा हूँ, यहाँ पर कहाँ मिलेगा रेलगाड़ी। फिर से रोने लगा। अच्छा ठीक है, मैं अभी लेकर आता हूँ। सुन, तेरे पापा लेकर आ रहे हैं। सपना। बाबू की रेलगाड़ी कहाँ है? बाबू रेलगाड़ी तो ये रही।